أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ناظرین کرام، تربیت اور تزکیہ یہ ایک مسلمان کی بلندی کا راز ہے، اور تربیت اور تزکیہ کے اصول ہم بیان کر رہے ہیں. تربیت اور تزکیہ اس وقت تک ممکن نہیں ہو سکتا جب تک انسان کی نیت خالص نہ ہو، جب تک اس کی وابستگی قرآن مجید کے ساتھ نہ ہو، جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے آئیڈیل نہ بنا لے، جب تک وہ اللہ عز و جلال کا ذکر کثرت سے نہ کرے، جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کی سعادت نہ حاصل کرے، اور جب تک وہ نماز کی پابندی نہیں کرتا اور نوافل کا شوق اور ذوق پیدا نہیں کرتا، اور جب تک وہ روزہ رکھنا اور اللہ عز و جلال کے لیے قربانی دینے کا جذبہ نہیں پیدا کرتا، اور پھر اپنی روحانی اور جسمانی اور مالی پاکیزگی کے لیے صدقہ اور زکوٰۃ دینے کا اہتمام نہیں کرتا. تزکیے کا اصول یہ ہے کہ انسان کے اندر برداشت آنی چاہیے، صبر اسے کرنا چاہیے. یہ زندگی کے معاملات میں، زندگی کے اس سفر میں بہت ساری کٹھنائیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت ساری مصیبتیں زندگی کا حصہ ہیں، اور بہت ساری پریشانیاں بھی خوشیوں کے ساتھ آتی ہیں، لیکن اس پہ صبر جب تک انسان نہیں کرتا اس وقت تک اس کی تربیت نہیں ہوتی. صبر کیا ہے؟ عربی زبان میں صبر سے مراد رکنا بھی ہے اور نفس کو روکنا بھی ہے، اور باز رہنا بھی ہے، اور بہادری اور خاموشی سے کسی بھی تکلیف کو برداشت کرنا ہے. امام جرجانی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، وَتَرْكُ الشَّكْوَى مِنْ أَلَمِ الْبَلْوَى لِغَيْرِ اللَّهِ إِلَّا إِلَى اللَّهِ. آزمائش اور مصیبت کی وجہ سے آنے والی تکلیف کا لوگوں کے سامنے شکوہ شکایت چھوڑ کر اللہ عز و جلال کے سامنے اپنی آرزو رکھنا، یہ صبر ہے. اور بعض علماء نے صبر کی تعریف لکھتے ہوئے یہ بیان کیا ہے، وَالثُبَاتُ مَعَ اللَّهِ وَتَلَقِّي بَلَائِهِ بِالرَّحْبِ وَسَعَ. اللہ عز و جلال کی محبت میں ثابت قدمی اختیار کرنا اور اس کی طرف سے آنے والی آزمائش کو فراخ دلی سے اور وسعت ظرفی سے قبول کر لینا. اور بعض علماء نے صبر کی تعریف کرتے ہوئے یہ بھی لکھا ہے، هو ثبات القلب عن مورد الاضطراب. بے چینی اور اضطراب کے وقت دل کو مضبوط کر لینا، یہ صبر ہے. اور بعض نے ان الفاظ سے صبر کی تعریف کو بیان کیا ہے، والوقوف مع البلاء بحسن الادب. حسن ادب کے ساتھ آزمائش کو برداشت کرنا، یہ صبر ہے. صبر کی بنیادی طور پہ تین قسمیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اس کی طرف بلانے پر صبر کرنا. الصبر على طاعة الله والدعوة إليها. اللہ عز و جلال کی اطاعت پہ اپنے آپ کو کاربند کرنا،
और उसकी दावत भी लोगों को पेश करना। अल्लाह जल जलाल कुरान मजीद में फरमाते हैं, रब्बिस्समावाति वल-अर्ज़ वमा बैनहुमा फअबुदहु वस्तबिर लिइबादतिही हल तअलमु लहु समिया। रब्बिस्समावाति वल-अर्ज़, वो ज़मीन व आसमान का रब है, वमा बैनहुमा, और जो कुछ उनके दरमियान है, फअबुदहु वस्तबिर, उसकी ही इबादत कीजिए, वस्तबिर लिइबादती, और उसकी इबादत पर डट जाइए। क्या तुम्हें उसका कोई सानी मालूम है, हल तअलमु लहु समिया। सब्र की दूसरी किस्म यह है, गुनाहों और मुहर्रमात से रुक जाने पर सब्र। الصبر عن المعاصي والمحرمات। अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल कुरान मजीद में फरमाते हैं, وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ। हम तुम्हारी खैर और शर के साथ आजमाइश करेंगे और तुम हमारी तरफ ही लौटाए जाओगे। सब्र की एक तीसरी किस्म है, मसाइब और आजमाइशों पर सब्र करना। الصبر على المصائب وأقدار الله المؤلمة। इरशाद रब्बानी है, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات। हम तुम्हें खौफ, भूख और मालों और जानों और फलों में कमी करके आजमाएंगे, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दीजिए, जो खौफ की हालत में भी और भूख की हालत में भी माली कमी हो, जानी कमी हो या फलों की कमी हो, इन तमाम चीज़ों पे सब्र कर लेता है, तो ऐसे शख्स को खुशखबरी सुना दीजिए। कुरान मजीद चूँकि दस्तूर हयात है और अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल की तरफ से ये आइन बना के भेजा गया है, इस आइन के तीन आर्टिकल्स इतने खूबसूरत हैं जिससे हर इंसान को ये समझ आती है कि उस पर मुसीबत आई क्यों है, उसे दुख पहुंचा क्यों है, उसे परेशानी का सामना क्यों करना पड़ा है। जब तक इस हकीकत को इंसान नहीं पहचानता, उस वक्त तक उसकी ज़िंदगी में चार्मिंग नहीं आती। अगर वो पहचान लेता है तो फिर सब्र करने की तवज्जो भी उसे होती है और उसके अंदर फिर बर्दाश्त की सलाहियत भी पैदा होती है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर मुसीबतों की और परेशानी और दुखों और गमों की वजूहात का तज़किरा किया। सबसे पहली वजह यह है कि इंसान पे मुसीबत आती है तो इसलिए आती है उसके अपने हाथों की कमाई। इंसान से कोई गुनाह हुआ, इंसान से गलती हुई, इंसान से नाफरमानी हुई, इंसान से मासियत का इर्तिकाब हुआ, जिसके नतीजे में उसे आजमाइश का सामना करना पड़ा। अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल कुरान मजीद में फरमाते हैं, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ।
वमा असाबकुम मिन मुसीबा फबिमा कसबत अयदीकुम। तुम्हें जो भी मुसीबत आती है वो तुम्हारे हाथों की कमाई होती है। वयाफू अन कसीर, अल्लाह अक्सर तो मुआफ़ कर देते हैं लेकिन जब कभी पकड़ करते हैं तो इंसान के अपने ही आमाल और अपनी ही कारस्तानियों की वजह से उसे पकड़ होती है। इंसान की आजमाइश का दूसरा मरहला ये है कि अल्लाह ताला ने उसके लिए परेशानी और किसी दुख का फैसला इसलिए किया है, इसकी वजह से उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। इरशाद रब्बानी है, मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वमन वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। जो भी मुसीबत आती है वो अल्लाह के इज़्ज़न से, अल्लाह की इजाज़त और अल्लाह के हुक्म और उसकी मशीयत के ताबे होती है। वमन युमिन बिल्लाह यहदी कल्ब, जो अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल पर ईमान लाता है अल्लाह उसे हिदायत याफ्ता बना देते हैं और अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल हर चीज़ के बारे में खूब जानने वाले हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी किसी मुसलमान को थकावट पहुंचती है, कोई उसे बीमारी लगती है, कोई फ़िक्र लाहिक होता है, कोई गम आता है या कोई तकलीफ़ पहुंचती है, हत्ता कि अगर उसे कोई कांटा भी छुप जाता है, अल्लाह इन तमाम चीज़ों की वजह से उसके गुनाहों को मुआफ़ कर देते हैं। तो गौर किया जाए तो अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल की तरफ से एक बहुत बड़ा एहसान है कि जिसकी वजह से इंसान के गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। और तीसरी बात जो कुरान मजीद ने बयान की है कि इंसान पर मुसीबत आती है तो उसका तीसरा सबब यह है, अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल ने एक फ़ैसला कर दिया है कि फ़लाँ मेरा बंदा जन्नत के इस आला दर्जे पर पहुँचेगा लेकिन उसके आमाल उसको सपोर्ट नहीं कर रहे। तो ये मामूली मामूली परेशानियों की वजह से रब ताला उसे उस जन्नत के आला दर्जे तक पहुंचाना चाहते हैं। मालिकुल मुल्क कुरान मजीद में फरमाते हैं, मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्द वला फी इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नब्रअहा इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। जो भी मुसीबत ज़मीन में आती है या तुम्हें कोई मुसीबत चिमट जाती है वो अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल ने लोहे महफूज में लिखी हुई है, मिन क़ब्ल अन नब्रअहा इन्न ज़ालिका अलल्लाह यसीर, कायनात बनाने से पहले अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल ने फैसले कर रखे हैं। हदीस के अल्फाज हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खलक़ल्लाहु मक़ादीर अल-ख़लाइक़ क़ब्ल अन यख़लुक़ अस-समावाति वल-अर्ज़ बिख़म्सीन अल्फ़ सना, कायनात को बनाने से 50,000 साल पहले अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल ने तमाम तकदीरें लिख दी थी। सिलसिला सहीहा की रिवायत है 1599, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन الرجل ليكون له عند الله المنزلة فما يبلغها العمل فما يزال الله يبتليه بما يكره हत्ता युबल्लिगहु इय्याहा। अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल के यहाँ एक इंसान का बुलंद मर्तबा होता है लेकिन उसके आमाल उस मर्तबे तक उसे नहीं पहुँचा रहे होते। अल्लाह ताला उसे मामूली मामूली परेशानियाँ देते रहते हैं यहाँ तक कि उस पर सब्र करता है तो अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल उसे
उस बुलंद दर्जे तक पहुंचा देते। तो इन तीन वजूह को जब इंसान गौर से पढ़ता है तो उसे समझ आता है कि मुसीबत का कोई भी पहलू है, अल्लाह ताला ने उसमें इंसान के लिए खैर का ही इरादा किया है। दुनिया में अगर वो मुसीबतें बर्दाश्त कर लेगा तो उखरवी मुसीबतों से उसे बचा लिया जाएगा। सब्र की अहमियत को बयान करते हुए सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया करते थे, अस्सब्र निस्फुल ईमान वल यकीन अल ईमान कुल्लु। सब्र ये आधा ईमान है जबकि यकीन मुकम्मल ईमान है। और अल्लाह रसूल जलाल ने भी कुरान मजीद के अंदर इस पहलू को बयान किया है जिससे सब्र की अहमियत वाज़ह होती है। فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ। आप अज़्म व हिम्मत वाले पैगंबरों की तरह सब्र कीजिए। बल्कि अल्लाह जुल जलाल ने कुरान मजीद के अंदर अंबिया और सालिहीन का शेवा बयान करते हुए फरमाया है कि वो सब्र करने वाले थे। وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين। और इस्माईल अलैहिस्सलाम और इदरीस अलैहिस्सलाम और ज़ुल्किफ़ल तमाम ही सब्र करने वालों में से थे। सब्र तो खैर व बरकत का एक बेहतरीन ख़ज़ीना है। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अस्सब्र कंज़ुन मिन कुनूज़िल ख़ैर ला युअतीहि अल्लाहु इल्ला लिअब्दिन करीम इंद। सब्र खैर का वो ख़ज़ाना है जो अल्लाह ज़ुलजलाल उन लोगों को अता करते हैं जो लोग अल्लाह के यहाँ मुअज़्ज़ज़ हैं और इज़्ज़त वाले हैं। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र के बहुत सारे समरात बयान किए। सहाबी अम्र इब्न अबसा रिवायत करते हैं और ये रिवायत है सुनन इब्न माजा की 2794। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? قال طيب الكلام وإطعام الطعام, अच्छी गुफ्तगु करना और खाना खिलाना ये इस्लाम है। قلت ما الإيمان, सहाबी कहते हैं मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया ईमान क्या है? قال الصبر والسماحة, ईमान सब्र करना है, والسماحة और मुआफ़ करना है। أي الإسلام أفضل, सहाबी कहते हैं मैंने एक तीसरा सवाल किया कि अफ़ल इस्लाम की दलील क्या है? قال من سلم المسلمون من لسانه ويده, अफ़ल तरीन मुसलमान वो है जिसकी ज़ुबान से और जिसके हाथ से लोग महफूज रहें। अय्युल ईमान, सहाबी कहते हैं मैंने एक चौथा सवाल किया तो अफ़ल मोमिन कौन है और अफ़ल ईमान कौन सा है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुलुकुन हसन, अच्छा अखलाक ये अफ़ल ईमान है और अच्छे अखलाक वाला बिला शुबा अच्छा मोमिन होगा। मैंने एक पांचवा सवाल किया, अय्यु सलातिन अफ़ल, सबसे बेहतरीन नमाज, फजीलत वाली नमाज कौन सी है? قال طول القنوت, जिसमें लंबा क़याम किया जाए। मैंने एक छठा सवाल किया, अय्यु الهجرت अफ़ल, सबसे ज़्यादा फजीलत वाली हिजरत कौन सी है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन तहजुर मा करिहा रब्बुक, तुम उस चीज़ को तर्क कर दो
जिस चीज़ को तेरे रब ने पसंद नहीं किया, गुनाहों को छोड़ दो। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, अला इन्नस सद्र मिनल ईमान बिमंजिलतिर रास मिनल जसद। खबरदार, सब्र इसकी हैसियत ईमान में उसी तरह है जिस तरह एक इंसानी जिस्म में सर की हैसियत है। सुम्मा रफ़अ सौतह, ये बात कहने के बाद वो अपनी आवाज़ को मज़ीद बुलंद करते और कहा करते, अला ला ईमान लिमन ला सब्र ला, उस शख्स का कोई ईमान नहीं जो सब्र नहीं करता। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी रिवायत में यह भी फरमाया, और ये रिवायत है सहीहुल जामे की 1097 और सिलसिला सहीहा की 1495। अफ़ज़लुल ईमानी अस्सब्र वस्समाहा, अफ़ज़ल तरीन ईमान ये है कि इंसान सब्र करे और नरमी का बर्ताव करे, मुआफ़ कर दे। قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها زكاها وقد خاب من دساها। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीसरी बात भी सहाबा किराम को समझाई। रिवायत है सही मुस्लिम की 223, सहीहुल जामे की 3957। अत्तुहूर शत्रुल ईमान, सफाई निस्फ ईमान है। वल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, और अल्हम्दुलिल्लाह कहने से मीज़ान नेकियों से भर जाता है। व सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह तमलाअनि मा बैनस समाई वल अर्ध, और सुबहानल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहने से ज़मीन व आसमान का खला नेकियों से भर जाता है। वह सलातु नूर, और नमाज एक रोशनी है। वह सदक़तु बुरहान, और सदका ये इंसान के सच्चे मोमिन होने की दलील है। वह सब्र ज़िया, और सब्र भी एक ऐसी रोशनी है। वल क़ुरआनु हुज्जा, और क़ुरआन हुज्जतुन लक अव अलैक, या तो तुम्हारे लिए गवाही देगा या तुम्हारे खिलाफ गवाही देगा। कुल्लु नास यग़दू, हर लोग सुबो करते हैं। फबायअ नफ्सह फमुअतिक़ुहा अव मुबिक़ुहा, और अपने आप को इंसान बेचता है, कोई तो उसको जहन्नम से आज़ाद कर लेता है और कोई उसे हलाक कर बैठता है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ सब्र के बारे में फरमाया, वह सब्र ज़ियाउन, सब्र एक रोशनी है जिस रोशनी में इंसान ज़िंदगी गुजारता है, फिर गिरता नहीं है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको खैर कसीर कह दिया है। सही बुखारी की रिवायत है 1469, सही मुस्लिम की रिवायत है 1053, और सहीहुल जामे की रिवायत है 5819। وَمَن يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللَّهُ وَمَن يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهُ وَمَن يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللَّهُ وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً خَيْرًا وَأَوْسَعَ مِنَ الصَّبْرِ। जो शख्स इफ़त चाहता है, सवाल करने से अपने आप को बचाना चाहता है, अल्लाह ताला उसे बचा लेते हैं। وَمَن يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهُ, और जो शख्स बेनियाज रहना चाहता है, अल्लाह उसे बेनियाज रखते हैं, उसे गनी बना देते हैं। और जो शख्स सब्र करना चाहता है, अल्लाह उसे सब्र की हिम्मत ज़रूर देते हैं। और किसी भी इंसान को सब्र से बेहतर कोई भी वसी खैर और नेमत आता ही नहीं की गई। तो सबसे बड़ी नेमत और खैर कसीर अल्लाह अज़्ज़ल जलाल ने अगर किसी इंसान को दी है तो वो सब्र की नेमत है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये राज भी बयान किया, सिलसिला सहीहा की रिवायत है 143,
जब सवाल किया गया अय्युन्नास अशद्दु बलाअन, अल्लाह के प्यारे पैगंबर सबसे ज़्यादा आजमाइशें किस पर आईं, قال الانبياء ثم الامثل فالامثل, सबसे ज़्यादा आजमाइशें तो अम्बिया पे आईं, फिर उनके बाद जो उनके ज़्यादा करीब हैं, يبتلى الرجل على حسب دينه, हर शख्स को उसके दीन के मुताबिक आजमाया जाता है, فإن كان في دينه صلابة, अगर उसके दीन में मजबूती होती है, اشتد بلاؤه, तो उसकी आजमाइश ज़्यादा होती है, وإن كان في دينه رقة, और अगर उसके दीन में कमज़ोरी होती है, उबतुल आला हसब दीनी, उसी के मुताबिक उसे आजमाइश दी जाती है, फ़मा यब्रह अल्बला बिलअब्द हत्ता यत्रुकहु यम्शी अला अल-अर्ض मा अलैही खतीअ, जब कोई आजमाइश बंदे मोमिन को आती है और वो सब्र करता है, जब वो ज़मीन पे अपना कदम रखता है और चलता है, वो ऐसा हो चुका होता है कि उस पर कोई भी गुनाह बाकी नहीं बचता, अल्लाह जलाल उसके गुनाहों को मुआफ़ कर चुके होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और फरमान है सिलसिला सहीह में, इन्नल अब्द इदा मरिदा औसल्लाहु इलल मलाइका, जब बंदा बीमार होता है तो अल्लाह जलाल फरिश्तों की तरफ ये पैगाम देते हैं, यह मलाइकती, ऐ मेरे फरिश्तों, أنا قيدت عبدي بقيد من قيودي, मैंने अपने बंदे को कड़ियाँ लगाई हैं, فإذا أقبضه أغفر له, अगर मैं इसकी रूह को कब्ज़ कर लूँ इस बीमारी में तो मैं मुआफ़ कर दूँगा, और अगर मैं इसे सेहत व आफ़ियत से नवाज दूँ, فحين إذن يقعد لا ذنب له, फिर जब यह सेहत के बाद उठ के बैठेगा तो मैं ऐसा इसे कर दूंगा कि इस पर कोई गुनाह बाकी नहीं बचेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बहुत ही खूबसूरत बात इसके मुतालिक फरमा दी, सहीह जामे की रिवायत है 4300 और सिलसिला सहीह की रिवायत है 2009, इज़ इब्तलैतु अब्दन मिन इबादी मुमिनन, जब मैं किसी बंदे की आजमाइश करता हूँ कोई बीमारी देकर, फहमिदनी व सबर अला मा बलैतु, वो सबर भी करता है और मेरी तारीफ भी करता है, फइन्नहु यकूमु मिन मज़ाइहि ज़ालिक कयौम वलदतु उम्मुहु मिन अल-ख़ताया, तो जब वो अपनी चारपाई पे अपने बिस्तर से उठता है तो अल्लाह जलाल उसको गुनाहों से इस तरह पाक साफ कर देते हैं जैसा कि आज ही उसकी माँ ने उसे जना है। मेरी अल्लाह जलाल से दुआ है, अल्लाह जलाल हमें सब्र की तौफीक से नवाजे, बल्कि हम कमज़ोर लोग हैं, हमें हर किस्म की आजमाइश से बचाए, और अगर कोई मामूली बात हो जाए तो उस पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها